अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड, क्या हाल है? ठीक है। 50 कबूतर फॉर सेल है, जिसमें 5-7 मादे हैं, बाकी लड़े हुए कबूतर हैं। टोटल लड़े हुए की गारंटी है। सारे फॉर सेल है। जिस भाई को भी चाहिए रब्ता करें। 5-10 वाला रब्ता ना करें। हमने पहले भी बोला है कि जिसको भी चाहिए सारे कबूतर होंगे देंगे।